एक दिन कुछ लोग एक भालू को उठा ले गए। बिल्ली को जब इस बात का पता चला तो उसने अपने दोस्त मगधीरा से इसकी जानकारी दी। दोनों ने बिना देर किए अपनी मोटरसाइकिल उठाए और भालू को बचाने के लिए निकल पड़े। जब वे अपहरणकर्ताओं के ठिकाने पर पहुंचे तो मगधीरा ने बहादुरी से उन लोगों से मुकाबला किया। उसने कुछ को मार गिराया और बिल्ली ने भी अपनी चतुराई से उनका सामना किया। फिर बिल्ली ने भालू को गेट से बाहर निकाल लिया। तीनों ने तुरंत वहां से भागने का फैसला किया और मोटरसाइकिल पर घर लौट आए। शाम को सबने साथ बैठकर डिनर किया और राहत की सांस ली। लेकिन रात में एक नया संकट आ गया। एक छोटा भालू आया और उसने चालाकी से बिल्ली को कैद कर लिया। कैद में फंसी बिल्ली ने तुरंत अपने दोस्त को फोन किया और मदद की गुहार लगाई। मगधीरा तुरंत वहां पहुंचा और छोटे भालू से भिड़ गया। उसने बहादुरी से उसे हरा दिया और बिल्ली को बचा लिया। मगर संघर्ष के दौरान बिल्ली को चोट लग गई, इसलिए मगधीरा उसे अस्पताल ले गया। शाम को जब बिल्ली स्वस्थ होकर घर लौटी तो भालू ने प्यार से खाना बनाया और दोनों ने साथ बैठकर स्वादिष्ट भोजन किया। इस तरह उनके बीच दोस्ती और भी मजबूत हो